Okay, today, good morning students. We'll start with the chapter 5, Sneeze, page number 46. This is your literature reader book, okay? There is a problem with my pick, so please take out your books so that it will easy for you to understand the chapter. This is very interesting story. So there is a person whose name is Tevyakov. One beautiful evening, Ivan Tevyakov, a minor official, was sitting in the opera house watching a famous opera. As he sat there, he felt extremely relaxed and happy. So usually, you know this thing that opera is a place where one can listen the very good music. वहाँ पर प्लेस भी होते हैं बट स्पेशली इट इज अ म्यूजिक बहुत अच्छा होता है ओपेरा का. सो ही वाज आल्सो वाचिंग द फेमस ओपेरा. एज ही सेट देयर, जब वो बैठा था, ही फेल्ट एक्सट्रीमली रिलैक्स्ड एंड हैप्पी. वो बहुत खुश था वहां पर जब बैठा था. बट सडनली दिस हिज फेस ग्रू wrinkled, his eyes rolled and his held his breath. He took off his glasses, bent forward and hachoo, he sneezed. और जैसे ही वो बैठा था तो क्या हुआ कि अचानक से जब आपको स्नीज आता है तो आपके फेस के एक्सप्रेशंस जैसे चेंज हो जाते हैं, वैसे उसके एक्सप्रेशंस भी चेंज हो गए. नाउ स्नीजिंग इज नॉट प्रोहिबिटेड टू एनीवन एनीवेयर. नाउ स्नीजिंग जो है वो एज सच देखा जाए तो मना तो है नहीं कि स्नीज कर नहीं सकता कोई. Peasants sneeze and chiefs and police sneeze and even politicians sneeze. हर कोई sneeze करता है. Naturally, Tevyakov did not feel embarrassed at what he had done. पहले तो Tevyakov को बुरा भी नहीं लगा क्योंकि this is a natural process what he did. He wiped up his nose with a handkerchief and glanced about him politely to make sure that he had not disturbed anyone and by his sneezing. उसने हैंकरचीफ निकाला, उसने अपना नोज को वाइप अप किया, पोंछा और इधर उधर देखा और उसने देखा कि कहीं उसने किसी को डिस्टर्ब तो नहीं किया. And then he felt deeply ashamed. और अचानक उसको बहुत शर्म आई. क्यों? He saw that an old man who was sitting in front of him was painfully whipping his bald spot and the back of his neck with his glove and muttering something. उसने देखा कि उसके सामने जो बैठा है तो उसने क्या हुआ कि बाल या मतलब गंजा, उसके गंजे सर के ऊपर और वो अपनी गर्दन को अपनी हैंडकरचीफ्स में पहुंच रहा है और कुछ बड़बड़ कर रहा है. ऑफ कोर्स दैट मींस जो स्नीज जब उसने किया तो जो स्नीजिंग के वक्त उसके जो स्पॉट्स थे वो उसके बॉडी के ऊपर यानी कि सर के ऊपर और नेक के ऊपर आए थे जो वो पहुंच रहा था. एंड ऑफ कोर्स नोबडी लाइक्स इट. He was Tevyakov recognized General Brazilov of the Department of Highways. अब Tevyakov ने ये पता लगाया, उसको याद आया कि ये कौन है. ये तो जनरल ब्रेजिकॉफ है, डिपार्टमेंट ऑफ हाईवेज के, यानी कि बहुत बहुत ज्यादा ऊंचे डेजिग्नेशन के इंसान है वो. I sneezed on him. I thought, Tevyakov, he is the only chief. But still it is awkward. I must apologize. अब वो कहते हैं कि अरे मैंने तो इनके ऊपर स्नीज कर दिया, दिस इज वेरी बैड, अब क्या होगा, है ना, इट डजंट लुक नाइस. तो अब वो कहते हैं अब मुझे इनसे माफी तो मांगनी ही पड़ेगी. Tevyakov cleared his throat, shifted himself forward and whispered and in the general's ear, I beg your pardon, your excellency. I sneezed on you. I accidentally. अब वो अपना अपोलोजाइज करते हैं और वो कहते हैं कि मैं बहुत शर्मिंदा हूँ, जो मैंने किया मैंने एक्सीडेंटली यानी गलती से मेरे साथ आपके ऊपर स्नीज हो गया. ना उसके बाद जनरल ने क्या जवाब दिया, नेवर माइंड फॉर हेवन सेक एक्सक्यूज मी, आई डिड नॉट मीन टू. लेकिन उसको तो बहुत बुरा लग रहा था टेबिकॉफ को, तो वो बोलने लगा कि प्लीज मुझे आप माफ कर दे, मैंने जानबूझ के ऐसा कुछ भी नहीं किया है. Now coming to the next page. Oh, sit down please. Let me listen to what being said. अब वो कहते हैं कि प्लीज आप बैठ जाइए, मुझे देखने दीजिए कि और मुझे सुनने दीजिए कि जो हो रहा है. Tevyakov was terribly confused. He smiled idiotically and began watching the opera again.
He looked at the stage but no longer felt happy. लेकिन अब टेवियकॉफ का तो मन ही नहीं लग रहा था. वो सुनने की कोशिश तो कर रहा था, लेकिन उसको वो बिल्कुल भी कुछ भी अच्छा नहीं लग रहा था. Anxiety was beginning to trouble him. वो इतना ऑकवर्ड हो रहा था, वो अपोलोजाइज था जो उसने किया, कि उसको एंजाइटी यानी रेस्टलेसनेस लग रहा था बहुत ज्यादा. During the next interval, he approached to General Brizzlecoff and murmured, "I sneezed on your excellency, excuse me. You see, I did not do it to do." ना वो कहने लगे वापस, जैसे ही उनका ब्रेक आया लंच में, तो वो वापस कहने लगे, प्लीज मुझे माफ कर दीजिए, मैंने ये गलती से किया है. Oh, enough of that. I had already forgotten about it and you keep on the same thing. अब जनरल कहने लगे, अरे मैं तो भूल चुका हूँ, जो हुआ सो हुआ, इट्स ओके, तुम बार बार उस चीज को याद क्यों कर रहे हो. अब जनरल को भी एक ही चीज के लिए अगर बार बार होगा तो उन्हें भी गुस्सा आ रहा था. तो सेड द जनरल इम्पेशेंटली, ट्विस्टिंग हिज लिप, लोअर लिप. तो ट्विस्टिंग हिज लोअर लिप, इसका मतलब क्या हुआ कि एकदम से गुस्सा हो जाना, या समथिंग वन दैट यू कैन नॉट कंट्रोल. He says he has forgotten it, but there is a malice. Malice यानी desire to cause harm to other people in his eyes. लेकिन उन्होंने कहा कि उन्होंने टेविकॉफ को माफ कर दिया है, लेकिन उनकी आंखें जो थी वो ऐसा नहीं कह रही थी. थॉट टेविकॉफ, लेकिन ये सोच किसकी थी, टेविकॉफ की ही. ग्लेंसिंग एट द जनरल सस्पिशियसली, अब टेविकॉफ को ऐसा लग रहा था कि शायद जनरल ने उन्हें माफ नहीं किया है और वो इसका बदला जरूर से लेंगे. He won't even speak. I must explain that I did not mean it. That sneezing is a law of nature, or else he might think I was spitting. अब टेवियकॉफ कहते हैं कि वो चाहते थे ये कहना कि स्नीजिंग जो है वो एक नेचुरल प्रोसेस है और इसके लिए कुछ भी नहीं किया जा सकता है ना. लेकिन उन्होंने ऐसा कुछ नहीं कहा, नहीं तो वो ये सोचेंगे कि मैं उनके ऊपर स्पिट भी करना चाहता हूँ, यानी थूकना भी चाहता हूँ. इफ ही डज नॉट थिंक सो नाउ, ही विल लेटर. और अगर वो अभी नहीं सोचेंगे तो वो शायद बाद में सोच लेंगे. ऑन रीचिंग होम, टेवियकॉफ told his wife about the incident. She was alarmed at first. When she learned that Bezyakov was not her husband's cheat, she felt reassured. अब जैसे ही वो घर गए, टेवियकॉफ ने अपनी वाइफ को बोला कि ये बात हुई थी, और जिसके ऊपर उसने स्नीज किया था वो ब्रिजलॉफ थे, है ना. तो अब उसको भी बहुत ज्यादा टेंशन होने लग गई, वो चिंता करने लग गई, रीअश्योर्ड, चिंता होने लगी. Still you must go to and apologize, she said. He might think you don't know how to behave in the society. अब वो कहती हैं कि मुझे ऐसा लगता है कि तुम्हें जाके ये माफी मांगनी चाहिए, क्योंकि ऐसा लगेगा जैसे शायद से तुम्हें बिल्कुल भी सोसाइटी में रहना नहीं आता एटिकेट के साथ. That's just it, said Tevikov. I have apologized, but he acted curiously. उन्होंने कहा टेविकॉफ ने कि उन्होंने माफी तो मांगी है, लेकिन अभी तक उनको ऐसा लगता नहीं है कि उन्होंने माफ किया है, क्योंकि उन्होंने he didn't say anything sensible, but then there was no time for conversation. उन्होंने कहा कि हालांकि मैंने माफी मांगी है, लेकिन मुझे ऐसा लगता नहीं है कि उन्होंने मुझे माफ किया है. Now today in this I am sharing this much only.